ये भी। दोनों में कौन सा ज़्यादा लग रहा है? ये वाला इधर है ना। लूज, रिलैक्स, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं। लूज छोड़ेंगे, ठीक है। लूज छोड़ेंगे, ओके। इसको भी लूज छोड़िए, लूज। कोई दिक्कत नहीं। ठीक है। एकदम ढीला छोड़ दीजिए। लूज लूज लूज, आप टाइट मत कीजिए, गर्दन ढीला छोड़ दीजिए, लूज।